आई वॉज रॉन्ग अबाउट फैट लॉस. दिस इज डे 18 ऑफ माई फैट टू फिट जर्नी. मैंने पहले भी फैट लॉस करा है, बट एट दैट टाइम मुझे भी इतनी नॉलेज नहीं थी एंड आई वॉज ईटिंग वे लेस देन आई नीडेड टू. मैं अपनी मेंटेनेंस कैलोरीज से अराउंड 40% डेफिसिट में ही खाता था. माई मेन फोकस वॉज पतला होना है जल्द से जल्द. बेसिकली आई वॉज स्टार्विंग माई सेल्फ, और मेरे जैसे बहुत सारे लोग यही करते हैं. बट ये प्रोसेस टोटली रॉन्ग है. अगर आपको भी फैट लॉस करना है, हैसल फ्री करना है, तो जल्दबाजी मत करो. सबसे पहले अपने डाइट में छोटे चेंजेस लाओ. जैसे पहले 4 रोटी खाते थे तो 3 पे आओ. पहले 250 ग्राम चावल खाते थे तो 200 ग्राम पर आओ. अपना प्रोटीन इंटेक बढ़ाओ. फिर अपने मेंटेनेंस कैलोरीज से अराउंड 200 या 300 कैलोरीज का डेफिसिट रखो. दिस टाइम मेरा भी फंडा ऐसा ही चल रहा है एंड फैट लॉस भी ट्रैक पे है. एंड द मेन थिंग इज आई एम नॉट स्टार्विंग दिस टाइम. डोंट गो हार्श ऑन योर बॉडी, डू इट सेंसिबली एंड ट्रस्ट द प्रोसेस. आज के लिए बहुत ज्ञान दे दिया है. ये रही मेरी बॉडी की कंडीशन. मिलते हैं कल.